दोस्तों, आपका चैनल करियर अड्डा में स्वागत है। एसएससी रेलवे में बार बार पूछे जाते हैं सबसे बड़ी संख्या, सबसे छोटी संख्या निकालने सीखते हैं। टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3 है। फर्स्ट क्वेश्चन ये दिया हुआ है। देखिए, जैसे √2 दिया हुआ है तो जैसे रूट के अंदर कुछ नहीं, कोई मान नहीं है तो रूट का मान 1/2 लिखा जाता है। तो रूट का मान 1/2 लिख दिया। यहाँ पर √3 दिया हुआ है, 1/3 के मान हो गया। यहाँ 1/4 हो गया, यहाँ 1/6 हो गया। नीचे वाले को एलसीएम मान लेंगे। अब यहाँ पर एलसीएम मान लिए हैं तो इसको अब यहाँ पर रखेंगे। रख के देखिए 12 काटेंगे, कितना हुआ? 6 हुआ। देखिए 2 की पावर 6। इसी तरह इसको भी करते जाएंगे, इसका भी रख देंगे। 12 3 चौके 12, ये 4 हुआ। 3 की पावर 4 हो गया। इसी तरह यहाँ पर रख देंगे 12 4 3 12, यहाँ 3 हो गया। 6 दूना 12, यहाँ 2 हो गया। इसका मान रख देंगे, इसका मान ये रख देंगे। देखिए सबसे बड़ी संख्या इसमें से कौन सी है? 81 जो है सबसे बड़ी संख्या है। तो सबसे बड़ी संख्या 81 हो गया। और सबसे छोटी संख्या पूछता तो देखिए सबसे छोटी संख्या ये 36 होता है। तो फर्स्ट, अब दूसरा सेकेंड टाइप देखते हैं हम लोग। निम्न में से सबसे छोटी संख्या निकाल लें। इससे पहले हम वीडियो जो बनाए थे तो उस 6 माइनस √3, इसको हम केवल अंक देखेंगे तो अंक इसको कितना अंतर है? 3। अंतर जो है, जो इसका डिफरेंस होता है, समान होना चाहिए। देखिए इसमें सब समान है। तो इसमें सब देखिए, जो सबसे छोटा होगा वही सबसे बड़ा अंक होगा। देखिए सबसे छोटा ये है तो सबसे बड़ी संख्या होगी। पूछ रहा था सबसे छोटी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या होगी वही सबसे छोटी संख्या होगी। ये देखिए सबसे छोटी संख्या ये हो गया। निम्न में से सबसे छोटी संख्या निकाल के, माइनस वाला हम लोग सीख रहे थे तो अब हम लोग प्लस वाला सीखेंगे। तो प्लस वाला हो गया कि अब इसको हम क्या करेंगे? 8 5 40 गुना करेंगे, तिरछे तिरछी 7 6 42, इसको गुना करेंगे 130, इसको गुना करेंगे 22। देखिए सबसे इसमें क्या करेंगे ना, प्लस वाला में जो बड़ी संख्या होगा वही भी बड़ी संख्या रहेगा। जैसे 8 5 40 हो गया, ये 42 हो गया, 130 हो गया। देखिए सबसे छोटी संख्या देखिए इसमें सबसे छोटी संख्या कौन सी? ये है, तो सबसे छोटी संख्या हो गया। इसमें देखिए सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? देखिए सबसे बड़ी ये संख्या। नेक्स्ट वीडियो में अवरोही भिन्न में बड़ा या छोटा निकालना सीखेंगे। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।